कारगर कारवा मिनी वर्जन का स्पीकर है। इसके अंदर इनबिल्ट ऑडियो आती है ओल्ड सिंगरों की। ये मेरे पास रिपेयरिंग के लिए आया है कर्नाटका से। उस बंदे ने वहाँ लोकल शॉप में दिखाया था, लेकिन वहाँ रिपेयर हुआ नहीं। इसने तो बैटरी बैटरी कुछ इसमें डाला भी नहीं है, सब कुछ निकाल रखा है ऑलरेडी। तो मेरे पास आया तो मैंने पूरा सिस्टम चेक किया, तो उसके अंदर एक LDO IC होती है, वो शॉर्ट थी, इसकी वजह से ऑन नहीं हो पा रहा था। सब कुछ रेडी करने के बाद इसके अंदर मैंने बैटरी भी लगानी थी, तो मैंने ओल्ड लैपटॉप की बैटरी निकाल ली और इसके अंदर लगा दी, ताकि ये बैटरी फ्लैट बैटरी चाहिए इसको लगाने के बाद। जब सिस्टम जब चेक किया तो बिल्कुल ओके हो गया है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।